ये हेयर ड्रायर है जो कि हमने फ्लिपकार्ट से परचेस किया था, नोवा का। इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छी है ये, तो इसको खोल के देखते हैं। लेट्स सी क्या है। ये भी कुछ 160 के आसपास हमको मिला था। ये देखिए, इसमें कुछ नहीं है। ये नोवा का ट्रिमर है, हेयर ड्रायर 1000 mAh का है। एंड देखते हैं इसको कैसा है। इसमें कुछ बिल वगैरह तो है नहीं वैसे। ये देखिए, इसमें 1 2 3 सेटिंग्स मिलती है। काफ़ी अच्छा काम करता है, नोवा ब्रांड की तरफ से। आप देख सकते हो नोवा की ब्रांडिंग है। और वायर है, लगभग 1 मीटर का होगा। ये देखिए, बस काम चला प्रोडक्ट है, इतना कह सकते हो। थैंक यू।